हेलो दोस्तों, आप चाइनीज़ मशीन खरीदते हो। चाइनीज़ मशीन खरीदने पर क्या प्रॉब्लम होता है आपके साथ शेयर करते हैं। ये मशीन बिल्कुल नया है। तो नया मशीन में साउंड हो रहा था, शॉप ओनर से बताया मशीन में साउंड हो रहा है, तो बोला मशीन नया है, चलेगा तो ठीक हो जाएगा। देखिए मशीन चल रहा है, बहुत ही साउंड हो रहा है। तो ऐसे साउंड नहीं होते हैं। मेरे पास एक मशीन है, मशीन चलने पर कैसे साउंड होता है आपके साथ शेयर करते हैं। देखिए मशीन चल रहा है, इसमें साउंड आपको कुछ अलग देखने को लग रहा है। मशीन का साउंड अलग होता है, इसमें हैमर वाला साउंड होता है। तो मशीन ओपन करके मैंने जब देखा इसमें गियर डैमेज हो गया। देखिए मशीन में गियर डैमेज हो गया है। तो कंपनी वाला मशीन रहेंगे तो गियर डैमेज होने पर वारंटी के अंदर होते हैं, आपको चेंज करके दे सकते हैं। और चाइनीज़ मशीन होंगे तो आपको खुद रिपेयर करना है। इसमें गियर डैमेज हो गया, ये मशीन बिल्कुल नया है। तो आप खुद सोचो आपको कौन सा मशीन खरीदना है, कंपनी वाला या चाइनीज़ वाला।